मौसम बदलते ही हो गया है मुझे कोल्ड, तो बस यहाँ आज ना मुझे कुछ गरम गरम पीने का मन कर रहा था। यहाँ तुलसी ले लिए, काली मिर्च, लौंग, इलायची और साथ में अदरक ले ली। अदरक ना हो तो सौंठ ले लें। बस पानी गरम कर लिया है, सभी चीज़ों को कूट करके डाल दिया है, चाय पत्ती डाल दी है और तुलसी का पत्ता डाल दिया है। ज़्यादा क्वांटिटी में डाला था, सब अच्छे से उबल गया है। 10 मिनट हो गए थे। इसके बाद मैंने दूध डाला है और दूध मैंने गाय का इस्तेमाल किया था, भैंस का दूध इस्तेमाल नहीं करती हूँ। और यहाँ पे गुड़ को अच्छे से मैंने दरदरा सा कूट लिया था, कप में डाल दिया है और चाय को छान करके गरम गरम पी लेंगे। इस समय ना ये वाली चाय अमृत जैसी लगती है और चाहो तो एक थोड़ा सा हल्दी भी डाल करके इसको पियो, बहुत अच्छी लगती है। इतना अच्छा लग रहा था ना, मेरी आवाज़ से भी पता चल रहा होगा कैसी